कप सिरप रैकेट चलता और संबलपुर गोटे बड़ कप सिरप चालांड रैकेट पर्दाफाश आज पुलिस करछि। बरैपाली पुलिस ये रैकेट पर्दाफाश करछि एवं 5100 बोतल कप सिरप आपन देखौ दर्शक देखु या जबत भी करा जायछि। ता सहित ए मामला रे 20 अभियुक्त बंधा भी होइछन्ति जहाँ सूचना वर्तमान समय अच्छी। ये कटक रु संबलपुर चोरा चालाण बेले ये बड़ रैकेट पर्दाफाश होइछि। पुलिस याकु धरिछि। गोटे कार और पिकअप भ्यान रे सब कप सिरप चालाण करा जाउतला एवं पुलिस यार पर्दाफाश करछि। किंतु बड़ कथा होछि या पछरे मास्टरमाइंड किए पुलिस एबे खोलताड़ करुछि ता पाखरे पहुंचाया पाए कारण 20 बंधा आइछन्ति। किंतु नेक्सस ए पूरा रैकेट को जी चलाउथले पुलिस एबे ताकू धरिबा पाई चेष्टा करछि। अभियुक्त 40,000 टंका भी जबत हेतबार खबर आछि। संजय जेना हमर संबलपुर ब्यूरो चीफ हम सहित सीधा रहउछन्ति। संजय कथा होछि जे ये जो कप सिरप धरा पड़ा ठीक अच्छे पुलिस आम गोटे सफलता कहीपर किंतु ये रैकेट कौन पूरा पर्दाफाश है ना पछरे आउ किए अच्छे किए चलाउछन्ति याकू कटक रु संबलपुर एते बाट एते कप सिरप जाउछ माने गोटे बड़ रैकेट। देखो संबलपुर जो कप सिरप बेपार चलती संबलपुर समेत समग्र पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप बेपार चली एथर जो धरा पड़ी 20 जन एथर आशा करा किंग पिंग धरा पड़ो ये कारण एथर ताको पेमेंट कराइला यूपीआई रे तेणु जो लोक को पेमेंट कराइला आडभांस अग्रिम दि जाइए तो ता पाखरे पुलिस ता डिटेल्स पाई सारी आशा करा संबलपुर पुलिस जे कटक जहाँ टंका पठा जाइए कप सिरप दबा ता पाखरे पुलिस पहुंची पारिबो। संबलपुर वेस्ट बेंगल संबलपुर बरगड़ एवं संबलपुर कटक मुख्यतः तीनोटी जगार संबलपुर कप सिरप आसी था। आप जानते बर्तमान पार्वण ऋतु चली दुर्गा पूजा काली पूजा लक्ष्मी पूजा पछकु पछ लगिकी सब पर्वपर्वाणी रही समय निशा द्रव्य चाहिदा अधिक रही है निशा बेपारी मैंने अधिक सक्रिय होती से आडभांस देकी अग्रिम देकी निशा बेपारी मान एठाकू आनी था। एटी जो छोट छोट ड्रग्स पेडलर मान अच्छा से गली कंदी बिकी था विभिन्न पान दुकान कथा कहतु विभिन्न गली कंदी ए ड्रग्स को लेकिन पहुंचाई था जो कप सिरप को लेकिन पहुंचाई था अधिक भल मुनाफा मिलता है भल लाभ मिलता है एपरिकी तार प्रिंटिंग प्राइस जहाँ अच्छी ताठारू पाखापाखि 2 गुणा से बिक्री करते आपन तो यह भावुवे जे कहीं कप सिरप को कहीं व्यवहार करती आप देखते कप सिरप कोडिन मिशा कप सिरप ये प्रकृत में काश रोगर उपशम व्यवहार कर किंतु यही क्षेत्र में कौन होता है जेहेतु मदरे दुर्गंध होता है किंतु मुहर गंध बाहरी था किंतु कप सिरप पीले गंध हो न था आप जानीपारे जे जन कप सिरप पान कर रही आप निर्धारित मात्रा चामच 2 चामच जब पीबे ताहले आप काश रोगर उपशम हम किंतु जदि आप 2 बोतल 3 बोतल एककालीन पीबे काश रोगर तो उपशम हेनी बर आपको प्रबल निशा हम तेणु यह सहज उपलब्ध होउथिबारु एथरे कोनसी अन्य निशा सामग्री भली दुर्गंध बाहर नथिबारु एहाकू विशेषकर युवपीढ़ी अधिक पसंद करछन। पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप व्यापक व्यवहार चली यार सुजोग नौचंती निशा माफिया माने सेमाने वेस्ट बेंगल कटक एवं बरगड़ अंचल संबलपुर सप्लाय करथांती एई क्षेत्र आप देखिबे छोट छोट सहित गोटे कथा तो स्पष्ट जे एक तो कप सिरप को निशा भली व्यवहार करा जाउछि एवं तार चाहिदा पूरण करिया पय बहुत अधिक कप सिरप मात्रा दरकार ताकू भी सप्लाय करा जाउछि एवं ये गोटे नेक्सस कोठना कोठी बड़ नेक्सस चलथिला जार पर्दाफाश पुलिस करूछि। बहुत धन्यवाद संजय तमाम सूचना एवं अपडेट बहुत बहुत धन्यवाद। अरे पिला माने तांका जंजाळ भितरे बापा मां को भूली जाई थांते।